वेलकम टू यूट्यूब चैनल। सो आई होप आपको पिछली वीडियो पसंद ही है जो मैंने हाउ टू सेटअप योर मोबाइल चार्जर ऑन टू व्हीलर पे बनाई थी। और आपको अगर उससे रिलेटेड अगर कुछ ना समझ आया तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हो। इंस्टा के नीचे लिंक आ रहा है मेरे। और इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने टू व्हीलर पे जो हैंडल्स के साइड पे लाइट्स लगा सकते हो आप, जिनको हम कहते हैं कई उसको बार एंड लाइट कह सकते हो आप उन्हें, जो कि आपके टू व्हीलर के हैंडल के साइड पे लग जाती हैं। सो चलते हैं, अब आपको मैं दिखाता हूँ कि उसको कैसे लगाया। वो मैंने सीधा मैकेनिक के शॉप में लगाई थी वैसे तो लाइट्स, तो आपको मैं वहीं पे ही दिखाता हूँ कैसे लगाई थी वो लाइट्स। हियर इज द बार एंड लाइट्स। जो मैं यहाँ पे मैकेनिक के शॉप में हूँ इसलिए यहाँ पे बना रहा हूँ वीडियो। यहीं पे आपको दिखा भी दूंगा कि कैसे फिट के। तो ये इसका बॉक्स सिंपल सा है, इसको साइड पर रखते हैं। ये है बार एंड लाइट, ये देखो ये बार एंड लाइट है इसकी। यहाँ ये लाइट की है, बीच में जो है ये बीच में जो आपको दिख रहा है ये इंडिकेटर का हो जाएगा। ये पूरी लाइट ही है बाय द वे। जब इंडिकेटर चलाओगे तो इंडिकेटर भी इसमें शो होगा। ये मुझे मिली है, इसका प्राइस है 400। ये देखो दो हैं। मैं आपको बाद में दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको हैंडल में लगा सकते हैं अपनी टू व्हीलर में। सो चलो देखते हैं। तो गाइस ये अब मैं बार एंड लाइट इसमें हैंडल में लगा रहा हूँ। उसके लिए पहले जो बाइक के ग्लव्स होते हैं वो हमने उतार दिए हैं। अब जो यहाँ का ये जो होता है ये नेट, इसके अंदर बोल्ट जाता है, ये वाला बोल्ट, ये जो बोल्ट होता है ये बोल्ट अंदर जाएगा उसके लिए हमने वो निकाल दिया है। ये देखिए जैसे ये इसके अंदर बोल्ट जाएगा, उसके लिए यहाँ से लूज़ करके इसको बाहर निकाल दिया है। अब उस बोल्ट को हम अंदर उसमें फिट करेंगे। अब आप देखते रहो, एंजॉय करो वीडियो। कैसे जब कुछ इम्पोर्टेंट आएगा बताने के लिए तब मैं आपको बताऊँगा। ज़्यादा मर्जी होने दे, मैं गाना पा रहा हूँ। आपके कितनी देर रखेंगे? पंगा लेना पड़ेगा इसके लिए। इजी नॉट अभी एक साइड की लगी है, जब आप इंडिकेटर के साथ इसका प्रोसीजर ये था कि जो इसकी ब्लैक वायर थी वो गई अर्थ में, जो ब्लैक वाली वायर थी वो हमने अर्थ में दे दी, जो येलो वाली वायर थी वो हमने दे दी इंडिकेटर वाले में, और जो रेड कलर की थी इसकी पावर एंड लाइट्स की उसको हमने दे दी पार्किंग में।
इसी तरह इसमें येलो, रेड और ब्लैक वायर थी। हमने बस यहाँ से खोल के अंदर इसके अंदर से यहाँ से तार जा के इसके अंदर से, तो काफ़ी इजी था। यहाँ से नट बस बाहर इसको खोल के लूज़ करके तारें अंदर डाल दी, अंदर डाल के यहाँ से निकाल के इसको एक तो ब्लैक वाली जैसे पहले बताया अर्थ में दे दी, येलो वाली इंडिकेटर में और रेड वाली पार्किंग में। तो इसी तरह अब दूसरा भी हो जाएगा। तो आई होप आपको अच्छी लगी हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, और अगर आपको उससे वीडियो से रिलेटेड कोई भी मुझसे क्वेश्चन पूछना हो, बार एंड लाइट पे कैसे लगाई, दोबारा से अगर किसी को ना समझ आइए तो अगर पूछना हो तो नीचे इंस्टा पे मुझे आप फॉलो कर सकते हो और उसी में मुझे मैसेज भी कर सकते हो। और आखिर में मैं ये कहता हूँ कि सब्सक्राइब टू माई चैनल, लाइक द वीडियो एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। I'm in love with the cold, cold.